अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब दोस्त अहबाब जो है वो ठीक होंगे। तो देखें दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि मैंने भावल नगर से मुरीदके में शिफ्ट करना है दोबारा। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो प्रोसीजर कंप्लीट हो गया है। अब हम दोबारा जो है वो मुरीदके में शिफ्ट हो गए हैं। बेसिकली अब हम मुरीदके सिटी में शिफ्ट नहीं हुए। काला शिकाकू में एक कॉलोनी है एस ए गार्डन, उसके फ़ेज़ 2 में जो है हम शिफ्ट हुए हैं। यहाँ पर हमने फ़िलहाल रेंट पर घर लिया है। अपने प्लाट भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने ले लिए हैं, जो कि इंशाल्लाह ताला जल्द ही हम बनाना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पर हम शिफ्ट हो गए हैं, भावल नगर हमने छोड़ दिए। अब हम आ गए यहाँ पर मुरीद के कह लें या काला शिकाकू, इवन जो भी कह लें, क्योंकि हमारा जो बेसिकली कारोबार है, बिज़नेस है, वो मुरीद के में है। तो हमें डेली वहाँ पे आना जाना पड़ता है। और रिहाइश जो हमने रखी है वो ऐसे गार्डन फ़ेज़ 2 में रखी है, जो कि काला शाह काकू के बिल्कुल करीब है। तो दोस्तों, आप लोगों से बात ये करनी थी कि अब हम यहाँ पर आ गए हैं, तो इंशाल्लाह ताला दोबारा से हम यूट्यूब पर जो है वो एक्टिव होंगे। लेकिन कुछ दोस्त अहबाब जो है वो एतराज़ कर रहे थे कि आमिर भाई, आपने जो है ना डबल कंटेंट अपलोड करना शुरू कर दिया। मतलब आप मुर्गियों की वीडियोस भी दे रहे हैं, और आप जो है वो जावा हो गई, लवबर्ड हो गए, कोई भी इस तरह का परिंदा है तो आप उसकी भी वीडियोस दे रहे हैं। तो आप कोशिश करें कि आप जो है एक ही कंटेंट रखें, यानी कि या तो आप मुर्गियाँ रखें या फिर आप जो है वो परिंदों की जो है वो मालूमात दिया करें। तो ऐसे दोस्तों से मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि देखें दोस्तों, ऐसा नहीं हो सकता। दो चैनल मैं नहीं चला सकता, मसरूफियात और भी काफ़ी होती हैं। तो मैं तो फ़िल वक्त एक चैनल ही चला सकता हूँ, और उस पर मैं मुर्गियों की मालूमात भी दूंगा, और बाकी जो लव बर्ड्स हो गए, जावा स्पैरो जो भी है, उनकी मालूमात, उनकी अपडेट वगैरह भी आपके साथ वक्तन फ़वक्तन जो है मैं शेयर करता रहूँगा। तो दोस्तों, आप लोगों को थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ तो फिर करना ही पड़ेगा ना, क्या करें, आप कंप्रोमाइज़ फिर करने पड़ते हैं। तो जिन दोस्तों ने हमें सब्सक्राइब किया है जावा के लिए, लवर्स के लिए, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी हमारे पास रहें, हमारे चैनल पर रहें। उन पर भी वीडियोस आती रहेंगी। और जिन दोस्तों ने हमें सब्सक्राइब किया मुर्गियों के हवाले से, मुर्गियों की मालूमात के हवाले से, तो उनके लिए भी वीडियोस हमारी इंशाल्लाह ताला आती रहेंगी। और आपको एक बात बताऊं, अगर आप मेरे चैनल पर जाते हैं मिनी ज़ू बर्ड पर, तो जो सबसे ज़्यादा व्यूज़ आए हैं ना, तकरीबन 1 लाख होने वाले हैं, वो मेरे आए हैं मुर्गियों वाली वीडियोस पे। जावा वाली, लवर्स वाली, जिस तरह की किसी वीडियो पर जो है ना वो इतने ज़्यादा व्यूज़ नहीं आए जितने कि मेरे मुर्गियों वाली वीडियो पर व्यू आए हैं, और उसी पर सबसे ज़्यादा मुझे सब्सक्राइबर भी आए हैं। तो इसका मतलब है कि लोग मुझे देखना पसंद करते हैं कि मैं लोगों को मुर्गियों की मालूमात भी दूँ। और मैंने अब देनी भी है, क्योंकि उसकी वजह ये है कि एक हलाल काम है। आपको पता है कि जावा के साथ क्या हो चुका हुआ है, लवर्ड के साथ क्या हो चुका हुआ है, तमाम परिंदों के साथ क्या हो चुका हुआ है। तो अब हम थोड़ा सा हलाल शौक की तरफ भी आएंगे, हलाल काम की तरफ भी आएंगे, सेटअप को बढ़ाएंगे इंशाल्लाह ताला। हीरा सील है, इस टाइम मेरे पास एस्ट्रोलॉप है, जो कि मैं आपको थोड़ा सा दूर से दिखा देता हूँ। ये देखें, ये वाला जो है ना, ये इधर से ये हीरा सील है। और ये वाला जो है ना, ये वाला, यहाँ पे हमने एस्ट्रोलॉप जो है रखे हुए हैं, ये एस्ट्रोलॉप का रूस्टर है। तो बात करने का मकसद है कि हम जो है इंशाल्लाह ताला मज़ीद भी इसमें मुर्गे ऐड करेंगे, सील लेकर आएंगे, उसमें मुख्तलिफ़ कलर्स होंगे तो वो भी लेकर आएंगे। और जो हमारे जावा स्पैरो हैं, ये सारा कुछ ये भी चलता रहेगा, इनकी अपडेट मालूमात भी चलती रहेगी, और इनका सेटअप भी हम चलाएंगे। जावा का स्पैरो का इंशाल्लाह ताला हम सेटअप जो है वो साथ में चलाते रहेंगे, आपको इसकी मालूमात भी मिलती रहेगी। तो आप बहन भाइयों से यही रिक्वेस्ट है कि हमें सपोर्ट करते रहें, हमारे चैनल पर आए, इंशाल्लाह ताला आपको मज़े मज़े की मालूमात मिलती रहेगी। और ये हमारी कॉलोनी है जी, एस ए गार्डन फ़ेज़ 2। यहाँ पर हमने अभी जो है वो शिफ्ट किया है भावल नगर से। काफ़ी लोग इस कॉलोनी के बारे में जानते भी होंगे, ऐसे गार्डन फ़ेज़ 2 के बारे में। तो यहाँ पर हमने जो शिफ्ट किया, ये ऊपर हमने सोलर भी फिट कर लिया हुआ है। बिजली बड़ी महंगी हो गई यार, आप लोगों को पता भी है। और हमने अब अपनी जावा स्पैरो पर भी फ़ैन वगैरह लगा दिए हैं, तो इसलिए हमने कहा यार सोलर भी फिट करें। तो इंशाल्लाह ताला दोस्तों, अब आप लोगों से रेगुलर कोशिश करूँगा कि गपशप करता रहूँ, और आपको मुख्तलिफ़ किस्म की मालूमात जो भी आपको चाहिए हो वो आपको मिलती रहें। मज़ीद भी दोस्तों, अगर आपको जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करें, आपको इंशाल्लाह ताला कमेंट में हम रिप्लाई दे देंगे। और हमारा व्हाट्सअप नंबर भी हर वीडियो में होता है, आप हमें व्हाट्सअप करके छोड़ दें, जैसे हम फ्री होंगे तो आपको व्हाट्सएप पर भी रिप्लाई दे देंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं आपके साथ अगली किसी मालूमाती वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।